हेलो नमस्कार। आज हमारे पास एक वीवो V20 आया है और उसका जो कस्टमर है ना, उसका हाथ से मोबाइल गिर गया था। उसके गिरने के बाद वो देखिए ना, डिस्प्ले जो है ना वो आगे से निकल गया है। वो थोड़ा बेंड हो गया। इसका हड्डी जो मिडिल वाला जो फ्रेम होता है ना, वो पूरा ख़राब हो गया। ख़राब होने की वजह से वो डिस्प्ले जो है ना ऊपर आ गया। उसको कॉल करने के टाइम दिक्कत होता है, अपने आप वो लाइट बंद हो जाता है ना। इसलिए कस्टमर ने हमको दिया है इसका रिपेयरिंग करने के लिए। आज देखेंगे इसका रिपेयरिंग कैसे होता है और कैसे होता है देखेंगे। चलिए देखें। वो जो बैक पैनल है वो खुल गया है। उसके बाद सारे इसको हम खोल देंगे। खोलने के बाद आपको दिखाएंगे और क्या होता है नहीं होता है। अभी उसका हम जो मिडिल वाला रिंग है इसको निकालेंगे। आहिस्ते आहिस्ते से निकालेंगे, नहीं तो ये ख़राब हो सकता है। थोड़ा पतला होता है ना ये बीच वाला जो होता है। और अभी निकल गया, देखिए सब निकल गया। अब पीछे वाला जो गार्डर होता है ना, उसमें थोड़ा हम जो नॉट लगता है, 2-3 नॉट, इसको हम खोल देंगे। और खोलने के बाद इसको हम निकाल देंगे। निकालने के बाद आपको दिखाते हैं। अभी इसका जो पीछे वाला रिंग और बॉक्स है इसको हम निकालेंगे। निकाल के साइड में रख देंगे। उसके बाद डिस्प्ले जैक लगा हुआ है इसको हम सब बोर्ड से अलग करेंगे। आहिस्ता आहिस्ता से अलग करेंगे। अलग करके इसको भी निकाल देंगे।
देंगे, सीधा तो हो जाएगा मेरे ख्याल से, वो सीधा हो जाएगा। सीधा नहीं होगा तो ये जो डिस्प्ले है ना नहीं लगेगा, और जिधर भी थोड़ा बेंड होता है ना उधर डिस्प्ले नहीं बैठेगा, उसको थोड़ा आराम से सीधा करना पड़ेगा। सही तो सीधा नहीं करेंगे तो डिस्प्ले तो नहीं बैठेगा ना, थोड़ा प्रेशर ज़्यादा दे के इसको सीधा करेंगे तो हो जाएगा। मेरे ख्याल से वो 90% थोड़ा जो बेंड था वो सही हो गया, और 10% जो है उसको हल्का हल्का से हमसे सीधा कर देंगे। सीधा करने के बाद देखिए, सीधा करने का भी तरीका होता है, नहीं तो ये जो इसका मिडिल है ना वो भी ख़राब हो सकता है, टूट जाएगा बीच से। कुछ नहीं, थोड़ा थोड़ा हार्ड प्लास्टिक ही होता है ये भी टूट सकता है। देखिए, जो भी काम करे वो अच्छे से काम करिए, नहीं तो ये भी ख़राब हो सकता है। ये ओरिजिनल रहता है, डुप्लीकेट तो शायद मिल जाएगा, लेकिन डुप्लीकेट थोड़ा अच्छा नहीं होता है, ओरिजिनल सबसे अच्छा होता है। इसको हम निकाल के लगा देंगे तो हो जाएगा। हाँ देखिए, पूरा अभी सही, पूरा सीधा हो गया पूरा। और उसके बाद हम इसको डिस्प्ले लगा के थोड़ा चेक करेंगे वो सही से डिस्प्ले इसमें लग रहा है या नहीं लग रहा है। सही से इसको चेक करेंगे, चेक करने के बाद इसको हम फिटिंग करके कस्टमर को हम देंगे। हाँ देखिए, पूरा वो अच्छा से बैठ गया, शायद चारों तरफ अच्छे से बैठ गया। इसको हम फिटिंग कर देंगे। अभी देखिए उसका फिटिंग कर दिया है, पूरा सही हो गया। धन्यवाद।